अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारे पास मौजूद है हमारी CNC मशीन जो कि मैंने खुद बनाई थी। तो आज हम आपको बताएंगे कि हम जी कोड फाइल किस तरह बना सकते हैं, जो कि हमें इसके ऊपर अपलोड करनी पड़ती है। इसके अंदर हमने एक ऑडियो लगाई हुई है जिसके ज़रिए ये सारा कंट्रोल हम कर रहे हैं। तो आइए हम सीखते हैं कि हम जी कोड की फाइल जो है वो किस तरह बना सकते हैं। हाउ टू मेक ए जी कोड फाइल फॉर योर CNC मशीन। तो आइए स्टार्ट करते हैं। है गाइस, हम अपनी एलसीडी की स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो सबसे पहले हमने इंस्केप ओपन कर लेना है। इंस्केप को मैंने ओपन कर लिया है। ठीक है, ये हमारे पास जो वेरिएंट है इसका वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये हेल्प, ये रहा अबाउट इंस्केप। ये मैं वेरिएंट यूज़ कर रहा हूँ, ये है वो जो इंस्केप का है, ये है इसका वेरिएंट, ये इसका वेरिएंट, ये इसका वेरिएंट मैंने आपको दिखा दिया है। फिर उसके बाद A4 साइज़ हम रखने लगे हैं। अभी ये पेपर का A4 साइज़ होगा। A4 साइज़ से थोड़ा सा कम कर लेंगे हम। हमारा जो साइज़ है ये है 210 है, तो हम इसको कर लेते हैं 190। इसको 270। ये याद रखिएगा कि हम जो ये सिलेक्ट करें ये मिलीमीटर में होना चाहिए, मिलीमीटर में। बस ये कर देने के बाद इसको ये कर देंगे। ये मैंने बंदी क्रॉस, ये मेरा खा चुका है, तो मैं इसको कर लेता हूँ थोड़ा सा बयास, थोड़ा सा विंडोज, फिर वेबसाइट या वो रख लेता हूँ। ठीक है, तो इसको भी चलो इस तरह करने। तो मैं इसके ऊपर भी जो लिखने वाला हूँ वो क्या होगा वो हम देख लेते हैं। इसकी ये क्या फीस है, जैसे कि मैं यहाँ पे भी लिखने की कोशिश, नाम लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, ये जमील लोरी का आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ से टेक्स्ट करना है हमने उर्दू। इसके बाद कीबोर्ड ऐड कर लेंगे। कीबोर्ड पे ऐड करने के बाद जो है वो मैं यहाँ पे है वो अभी रहेगी हमारी, ये तो रही है डन। और इस पर बन में डिवाइड आउट। तो मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ स्टेट्स टू कोरिया, और इसको कर लेते हैं यहाँ दिन थोड़ा सा जूम आउट। तो यहाँ पे हम स्किल कर लेते हैं बना and with I want it तो वह नेक्स्ट में फिर थोड़ा सा मैं बढ़ा गया हूँ। और इस तो भी मैं कभी सारा गेम बढ़ा जाता हूँ। String I that I had to
अभी मैं वापस आ रहा हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे मैं ऐड करने लगा हूँ बिस्मिल्लाह। यहाँ से इस तरह से कर लूँगा मैं। ये यहाँ से मैंने एक नहीं है बिस्मिल्लाह। थोड़ा सा और एक्सपेंड कर दूँगा मैं। काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट होने वाला है हमारा, लेकिन ये थोड़ा सा एंडलेस। ठीक है, तो ये हमारे पास हो चुका है सारा कंप्लीट, हमें जो बनाना था। ठीक है, तो अभी हम जाएंगे ऑब्जेक्ट, सॉरी यहाँ पे आ जाएंगे। ठीक है, ये पूरे के पूरे जो हमने लिखा हुआ टचेस को सेलेक्ट करेंगे, पाथ लेंगे, ऑब्जेक्ट टू पाथ कर लेंगे, एक्सटेंशंस में आ जाने के बाद हम आ जाएंगे जी कोड टूल्स में। जी कोड टूल्स में आ जाने के बाद हम आ जाएंगे टूल्स लाइब्रेरी में। टूल्स लाइब्रेरी में आ जाने के बाद हमें यहाँ पे कौन पे रख लेंगे इसको। ठीक है, और जस्ट अप्लाई कर देंगे इसको। जस्ट अप्लाई कर लेने के बाद ही थोड़ा सा आपसे टाइम लगेगा, 10 सेकंड का मैक्सिमम तकरीबन। तो ये जैसे ही हो जाता है, कंट्रोल हिट पोस्ट हेल्थ, ये हमारे पास आ चुका है। वो लेयर एंड करने दी बस। ठीक है, फिर अभी हम इसको कर लेंगे एक साइड पे, और वही इतना साइड पे भी नहीं जाना, ये इसी के साथ कर लेंगे। ठीक है, मैं इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। लैंग्वेज हम वापस कर लेंगे ये, इसकी जो ये स्पीड है ये मैं कर लूँगा 500। तो ये भी स्पीड 5, स्पीड इसकी 500 कर लेंगे। बाकी सेटिंग्स जैसे कि जैसे हम ऐसे ही रहने देंगे। ठीक है, उसके बाद हम इसको दोबारा सेलेक्ट कर लेंगे ऑल को। इसके बाद आ जाएंगे एक्सटेंशंस, Gcode टूल्स, ओरिएंटेशन पॉइंट्स। इस पैट्स पर आ जाने के बाद ये जैसे कि ये सेटिंग जो है आपको जो नज़र आ रही है, ये सेटिंग आपने इसी तरह रखनी है। Z सरफेस 0 और Z डेप्थ -1। जस्ट अप्लाई। जस्ट मैंने इसको कर लिया अप्लाई। इसको कर देगा उसके। उसके बाद प्रोफेशन ये आप देख रहे हैं कि ये मेरे पास अभी याद से है। इसके बाद मैं जाऊँगा एक्सटेंशन। ये आपने ध्यान रखना है कि ये सेट हुआ हो। इसलिए मैं Gcode टूल्स में यहाँ पर देना पाथ टू Gcode। ठीक है, यहाँ पे ये सेटिंग हमने सेम टू सेम रखनी है। आफ्टर इसमें ये सेटिंग्स भी सेम रहेगी, और इसका आप मैक्सिमम रखेंगे 20। ये हाइट है आपकी, यहाँ से ये वापस ऊपर रहेगा। ठीक है, तो हम अभी इसका जो नाम वो चेंज कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे एम का नाम रख रहा हूँ, और ये एम। ये इसकी लोकेशन में सेलेक्ट की हुई है। लोकेशन मैं आपको बता देता हूँ कहाँ पे रख रहे हैं, ये आप खोल लें। ठीक है, जिस जगह पे हमने इसको प्लेस करना है वो हमने जो है वो देख लेंगे कि हम किस जगह पर रख रहे हैं। मैं भी आ जाऊँगा इस पीसी के अंदर। ठीक है, जिस पीसी के आ जाने के बाद मैं आ रहा हूँ ई में आने के बाद ये जो मेरे पास जो पहले पड़ा हुआ था ये इसके अंदर,
ये मैंने कुछ पहले बनाया होता है। यहाँ पे हम एक नया फोल्डर बना लेते हैं, न्यू फोल्डर। यहाँ पे हम लिख देते हैं जी फॉर फाइल्स, जिसको ओपन कर लेता हूँ, जस्ट रिफ्रेश कर लेंगे। इस यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको कर लेंगे कॉपी, मिनिमाइज करके यहाँ पे जो है वो मैं इसके कर लूँगा पेस्ट किया। अभी लोकेशन मैंने ये सेलेक्ट कर ली। अभी आपने पीछे आ रहे ना वापस इस जगह पे, जिस जगह पे आपने कर देना जस्ट अप्लाई। ये थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये मेरे पास आ चुका है। ये बटिनानी लेयर रीजनिंग बॉटम मोस्ट लेयर ऑफ फाल है। बस आप इसको बस अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी ये कैनवेस हो चुका है। किसी चीज़ से मैं ज़्यादा हो रहा है कि ये भी सेलेक्ट है, ये भी सेलेक्ट है, वो ये भी सेलेक्ट है। ये किससे हम पता चला कि ये पूरा सेलेक्टेड है, ठीक है। अभी हम देख लेते हैं ये हमारे पास ये जो फाइल है सिर्फ बन के आ चुकी है। ये इतनी बड़ी फाइल है, तो इसको मिनिमाइज़ कर देंगे, इसको मिनिमाइज़ कर देंगे। मेरे पास ये है GRBL कंट्रोलर। इसको चलाने से पहले मुझे अपना वायरस वाला ऑप्शन जो है वो ऑफ कर लेना पड़ेगी। अरे ये वायरस एंड स्विन, अगर ये वायरस वाला ऑप्शन ऑन होता है तो फिर वो मेरा सही तरीके से काम नहीं करता है। फिर मैं इसको आ जाता हूँ मैंने सेटिंग्स में और यहाँ पे जब मैं स्टीरियो इंस्पेक्शन को ऑफ, ये मैंने इसको ऑफ कर लिया। तो मैं नहीं कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये यहाँ पर कीबोर्ड की मैं ज़रूरत नहीं, मिनिमाइज़ कर देंगे इसको यहाँ पे आते हैं ना, मैं ऐड में भी कर देंगे। ये मैंने इसको कर दिया यस। तो मैं आपको दिखाता सही, ये मैंने एक तो कनेक्ट करते होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यहाँ से इसको मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। ये मेरा जो है वो कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ से मैं आके ये उस फाइल में आ जाऊँ और ये मेरे पास सी पर पूरा, और ये मेरे इसको सेव करके ओपन हुई। मैंने ओपन कर लिया। ये मेरे पास तो उससे पैसे तो बड़ा था वैसे से। तो अभी मैंने इसको बिगेन करना, उससे पहले मैं आपको दिखाता चलूँ ये सर्विस क्या है। तो ये जो मशीन है ये मेरी यहाँ पे लगी हुई है, ठीक है। मेरा सिस्टम है, यहाँ से ये वायर आ रही और ये वायर लगी इसके अंदर, ठीक है। ये इसके कुछ बटन्स हैं जो मैंने लगाया है। ये होल्ड का, ये पॉज का और ये रिज्यूम। ये मैंने एमरजेंसी 3 बटन जो है वो ये 30 के एमरजेंसी बटन लगे हैं, ठीक है। इसको पावर देने के लिए ये इसका सिस्टम अगर मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। ये हमारी CNC मशीन है। तो ये मैंने आपको जो बेसिकली मेन चीज़ जो है दिखानी थी, तो ये हमारी CNC है। तो इसकी जो मेन चीज़ है ना जो आपको देखनी चाहिए वो ये है। तो ये आप देख लें कि ये जो है ना ये इसके अंदर ये लचक है इसका, नहीं तो मैं इसको जो है ना वो यहाँ पे रख रहा हूँ इतना नीचे, तब अगर यहाँ पे ऊपर नीचे कुछ हो भी तो वो जो है इसको अफेक्ट ना करे, ठीक है। तो ये हमारी CNC मशीन, ठीक है। ये CNC मशीन है। तो अभी मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। तो आपको साथ में एक अच्छी बात भी बताते हैं, तो सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर क्यों ना डराएं अल्लाह के बंदो, कुरान का डोमिनेंट पोर्शन है ही तज़कीर है, बल्कि कुरान का तारुफ ही तज़कीर है, नसीहत है, डर सुनाना है, डर सुनाना। व ऊहिया इलैया हाज़ल कुरआन लिउंदिरकुम बिहि व मन बलग, सूरह अल-अनाम आयत नंबर 19। ए नबी इस्लाम फरमा दो मुझे तो कुरान वही इसलिए किया गया है मैं तुम्हें डर सुनाऊं
और जिस तक ये किताब पहुंच जाए वो भी डर सुनाए। बुखारी के हदीस है, आप अलैहिस्सलाम एक चौराहे से गुजर रहे थे, कुछ सहाबा जो है वो हंस रहे थे, आप रुक गए। फिर आपने फरमाया जो कुछ मैं जानता हूं ना तुम जानते होते ना तो बहुत कम हंसते, ज्यादा रोया करते। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं नबी इस्लाम ने मेरे कंधे पे यूं हाथ रख के ना फरमाया था, अब्दुल्ला अपने आप को मुर्दों में शुमार करना। ये नहीं समझो कि आज मैं गया ही के गया। सर जब ये तलवार किसी के सर पे लटक रही हो ना फिर उसका किबला सीधा रहता है। तो नाज़रीन आप देख सकते हैं ये हमारी जो है वो कंप्लीट हो चुकी है, पूरा सही है। तो चलिए हम अभी इसको देखते हैं। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत ही अच्छे तरीके से इसने ये सारा परफॉर्म किया है। तो अभी हम देखते हैं इसको, ये जो सारा ये रन टाइम लिखा हुआ है 14 मिनट 29, इतना टाइम लगा इसको। तो उम्मीद करता हूँ नाज़रीन आपको मेरी वीडियो जो आज की वो पसंद आई होगी, जो कि हमने पूरा प्रोसीजर बताया कि ये किस तरह हो सकता है, किस तरह हमने इसको बनाया है, ठीक है, कि किस तरह ये हमने इसकी Gcode की जो फाइल हमने बनानी है उसका पूरा मुकम्मल तरीका हमने आपको बताया। अगर आपको फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो फिर हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, हम आपको इंशाल्लाह उसका ज़रूर रिप्लाई करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।